एलसीडी आ गया है, देख सकते हो। एलसीडी का सारा मोहर लग चुका है। ये सारी एलसीडी स्टॉक हुई है, अभी सारा मोहर लगा है। सारा B310 और E1200Y और अपना ये नोकिया 105 न्यू सारी स्टॉक हो गई है। तो आप अगर ऑर्डर लगाना चाहें तो लगा सकते हैं, ठीक है। ठीक, ये देखिए 10 पीस आईटेल 16 पिन है, यहाँ पर देख सकते हो आईटेल 16 पिन, ठीक है। सारे फ्रेश प्रिंट मिलेंगे आपको, ये जितने भी है ना सारे फ्रेश प्रिंट में मिलेंगे, ठीक है। हमारे पास प्रिंट कोई भी डैमेज नहीं मिलेगा यार, सारे फ्रेश प्रिंट मिलेगा। उल्टा सुल्टा कहीं से भी देख लो, सारे फ्रेश प्रिंट है। ये है 10 पीस आपका, ये देखिए फ्रेश प्रिंट में है सारा का सारा। अगर कोई भी, ये देखिए, ठीक है, ये सारा देखिए 10 पीस आपका गिनती किया हुआ है। आपका माल ये हो गया है रेडी, ठीक है। चलिए।